गले की खांसी, खराश और दर्द का रामबाण उपाय सिर्फ एक नींबू से। क्या आप जानते हैं आपके किचन में रखा एक नींबू आपको तुरंत राहत दे सकता है? तो चलिए जानते ही। एक नींबू को गैस पर 2 से 3 मिनट हल्का सा भून लें। फिर उस नींबू को बीच से आधा काट कर एक चम्मच में अच्छी तरह निचोड़ें और उसमें चुटकी भर नमक मिलाएं। इस मिश्रण को धीरे धीरे चूसें या चम्मच से खाएं। इससे आपको तुरंत आराम मिलेगा। एक बार ट्राई करके देखें। यह एक पारंपरिक घरेलू उपाय है। यदि लक्षण गंभीर हों, लगातार बने रहें या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श करें।